नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल द तरुण में। और यहाँ आपके सामने है दोस्तों हीरो एक्सटेक। बात करेंगे दोस्तों इस बाइक के इंजन के बारे में। तो दोस्तों यहाँ आपको देखने को मिलता है स्प्लेंडर प्लस का 3D एम्बलम और इसके साथ ही आपको मिलता है दोस्तों 4 स्ट्रोक एयर कूल्ड सिंगल सिलेंडर 97.2 सीसी का इंजन जो मैक्स टॉर्क आपको देता है 8.05 Nm की 6000 RPM पर। और फ्यूल सप्लाई इसमें दोस्त फ्यूल इंजेक्शन है। 4 स्पीड गियर के साथ ये दोस्तों आती है। BS6 ये बाइक है।